औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लोधी बर्ड्स की जानिब से अस्सलाम वालेकुम। व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम दर्ज झेल पॉइंट्स को कवर करने की कोशिश करेंगे कि इस गर्मी के मौसम में भी हमारे बर्ड किस तरह से ब्रीड कर रहे हैं। तो चलें, सबसे पहले आपको हम दिखाते हैं इस गर्मी के मौसम की ब्रीड। इसके बाद हम इन पॉइंट्स को कवर करेंगे कि गर्मी के मौसम में इनसे ब्रीड कैसे ली जाए, मरने से कैसे बचाया जाए, गर्मी के मौसम में खाने और पीने के लिए ऐसा क्या दिया जाए कि जिससे ये परिंदे ब्रीड पर माइल हों। इसी तरह मटकी या ब्रीडिंग बॉक्स में वेंटिलेशन कैसे की जाए, इन्हीं पॉइंट्स को इंशाल्लाह ताला डिस्कस किया जाएगा। तो वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा। इंशाल्लाह ताला इससे आपको और अपने बर्ड्स को बहुत फ़ायदा होगा। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ लुटिनो की कॉलोनी। इसमें आप ये देख लें कि हमने किस तरह से ब्रीड ली हुई है और हमने इस मौसम में इनको फीड में क्या कुछ खिलाया है। इस तरह से आप अमल करेंगे तो इंशाल्लाह आपके बर्ड्स भी ब्रीड करेंगे और बेहतरीन तरीके से ब्रीड करेंगे। या ये दो कॉलोनी मैं आपको दिखा रहा हूँ, एक फ़िशर की कॉलोनी होगी और दूसरी होगी ये लुटिनो की कॉलोनी। इसमें मैं आपको दिखाऊंगा कि इस मौसम में भी इन्होंने किस तरह से माशाल्लाह ब्रीड की हुई है। और ये आप देख लें तमाम बर्ड्स किस तरह से माशाल्लाह परफेक्ट बैठे हुए हैं। कोई किसी किस्म का हाँप नहीं रहा, ना ही कोई गर्मी इनको फील हो रही है। वजह यह कि इनको फीड इस तरह की खिलाई गई है कि इनको गर्मी इंशाल्लाह ताला महसूस ही नहीं होगी। और जब गर्मी महसूस नहीं होगी तो आप ये देख लें कि ये ब्रीड भी करेंगे और अच्छी ब्रीड करेंगे। सबसे पहले मैं आपको ब्रीड दिखा दूँ, इसके बाद दिखाऊंगा कि हमने इनको क्या खिलाया है कि ये ब्रीड करने पर माइल भी हुए और माशाल्लाह ब्रीड भी कर दे रहे हैं। विवर ये देख लें, इसने माशाल्लाह इस सीज़न में भी यानी गर्मियों के मौसम में भी 3 चिक निकाले हुए हैं। इसके अलावा मज़ीद हम देख लेते हैं, ये लबट के बच्चे हैं, इसने भी 4 बच्चे माशाल्लाह निकाले हुए हैं। इसी तरह से बाकी जो मटकियाँ हैं उसके अंदर किसी में एग होंगे, किसी में बच्चे होंगे। या परफॉर्मेंस देखते रहें। ये तमाम मटकियाँ दिखाने के बाद मैं प्रॉपर आपको फीड दिखाऊंगा कि हमने इनको क्या फीड दी है जिससे ये गर्मी भी फील नहीं कर रहे हैं और आपको ब्रीड भी दे रहे हैं। इसमें आप ये देख लें, यहाँ पर भी ये चिक निकले हुए हैं। ये माशाल्लाह 4 चिक नज़र आ रहे हैं इसमें भी। सबसे बड़ी बात जिससे मैं आप नोट करें कि मेल फीमेल दोनों बैठे हुए हैं और इनमें किसी किस्म की गर्मी महसूस नहीं हो रही है। अगर ये गर्मी होती तो आप खुद बेहतर समझते हैं इन चीज़ों को कि ये बर्ड सुकून से ना बैठे हुए होते, बल्कि इनकी चोंच खुली हुई होती और जिस तरह लंबे लंबे सांस लेते हैं यानी हाँफने की कंडीशन होती है वो कंडीशन नज़र आती है। तो ये देख लें कि इनको वेंटिलेशन भी अच्छा दिया हुआ है और सबसे बड़ी बात है कि ग़िज़ा इनको ऐसी दी है हमने कि जिससे ये गर्मी महसूस ही नहीं करते। ये आपके सामने देख लें, ये बाकायदा विंडो है, यहाँ से जो हवा आ रही है बेहतरीन तरीके से, यहीं से इनको धूप भी मिलती है और हवा का भी क्रॉस कंटिन्यूस रहता है। जिस तरह कि हमने अभी लुटिनो की कॉलोनी देखी, अब मैं आपको फ़िशर की भी कॉलोनी दिखा दूँ। एक नज़र हम देख लेते हैं, 2-4 मटकियाँ देख लेते हैं किस में क्या पोजीशन है। सबसे पहले तो आप ये नोट कर लें कि इस वक्त जो फ़िशर मौजूद है ये किसी भी किस्म की ना तो इन्होंने अपने चोंच खोली हुई है कि लंबे लंबे सांस ले रहे हों और महसूस हो रहा हो कि जनाब इनको गर्मी महसूस हो रही है, ऐसा कोई नहीं है, बल्कि इत्मीनान से बैठे हुए हैं। और ये मैं क्लोज़अप में दिखा दूँ, आप ये देख लें, बिल्कुल इत्मीनान से बैठे हुए हैं। और ये फ़ीमेल नज़र आ रही है भी, मेरे ख्याल एग देने वाली है ये भी। बहरहाल ये देख लिया आपने, 1-2 मटकी इनकी देख लेते हैं क्या पोजीशन है।
अब हम चलते हैं अपने मेन पॉइंट की तरफ कि ये ब्रीड हमें मिल कैसे रही है। गर्मी का इतना शदीद मौसम और इसके बावजूद आपके बर्ड्स इत्मीनान से आपको ब्रीड कर दे रहे हैं, तो उसकी बेसिकली वजह क्या है? ये 2-3 वजह आप सुन लें, बहुत ही अहम है। एक तो ये कि मैं आपको बताता हूँ कि सर्दी हो या गर्मी, ये आपने सॉफ्ट फूड इनको लाजमी देनी है, गर्मी हो या सर्दी हो। फ़र्क सिर्फ इतना करना है कि ये जब सर्दी होती है तो उसमें हम सनफ्लावर ज़्यादा मिला देते हैं और गर्मी के मौसम में सनफ्लावर कम मिलाते हैं। बाकी जितनी भी चीज़ें मौजूद हैं जो मैं चैनल में आपको दिखा चुका हूँ, वो सब की सब आपने शामिल करनी है 24 आवर। और ये कैसे बनानी है, क्या क्या चीज़ें इसमें शामिल है, ये तमाम की तमाम मालूमात लोधी बर्ड चैनल के इसके सॉफ्ट फूड में मौजूद है, वो आप देख सकते हैं और उसके मुताबिक अपने बर्ड्स को लाजमी दिया करें। एक बात। दूसरी बात आप नोट कर लें कि इस सीज़न के एतबार से हम क्या दे रहे हैं। ये आप ये देख लें, ये कुदरत का अनमोल तोहफ़ा है, तरबूज और खरबूजा। ये हमारे पाकिस्तान में तक हर जगह ही मौजूद है। आप ये देख लें कि डेली बेसिस पर हम इनको दे देते हैं और इनके खाने का अंदाज़ ये है कि आप ये देख लें, ये मैंने इससे पहले डाला था, ये रेड साइड ये इन्होंने पूरा ख़त्म कर लिया है और दूसरा ये छिलका आप ये देख लें ग्रीन जो होता है वो भी ख़त्म करने पर आ गए हैं। यानी इतनी फेवरेट डिश इनकी बन गई है। अब ये जो मैंने दिया है ये आप ये देख लें, ये ऊपर से भी इन्होंने खाना शुरू कर दिया है और हत्ता के बाद में ये जो ग्रीन है ये भी नज़र नहीं आएगा और प्लेट तकरीबन मुझे खाली ही मिलेगी शाम तक। इसी तरह ये खरबूजा है, इसको भी आप देख लें, ये खरबूजा है, ये भी माशाल्लाह बड़े शौक़ से खाते हैं। इसके अलावा आप ये देख लें, ये खरबूजे के बीज हैं, ये भी बहुत शौक़ से खाते हैं, ये भी आपने साथ ही डाल देने हैं। और आप ये देखें तरबूज जो है, इनके बीज निकालने की ज़रूरत नहीं है कि कभी आप सोचें छोटे बच्चे होंगे, ये बड़े होंगे और बीज नुकसान देंगे। अक्सर लोगों के दिमाग में ये बातें आती हैं। बहरहाल आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं, आपने तरबूज काटना है, काटने के बाद इस तरीके से आप इनकी प्लेटों में रख दीजिएगा। कोशिश करें कि प्लेट साफ़ हो और ये आपने मॉर्निंग में रख देना है। इसके अलावा जो बात आपने नोट करनी है वो एक ख़ास बात ये है, ये आप देखें, ये लाहौरी नमक, ये तो आप तकरीबन हर कॉलोनी में ही रखते हैं। ये लाहौरी नमक ख़ास तौर पर इन तमाम फ्रूट के साथ लाजमी रखना है। ये आप ख़ुद महसूस करेंगे कि कुदरत ने इतना कुछ इनको सिखा कर भेजा है बर्ड्स को कि ये अपना बैलेंस बरकरार रखना जानते हैं। ये जिस तरह से तरबूज खाएंगे, खरबूजा खाएंगे, आप थोड़ी देर बाद देखेंगे नमक को भी मुँह मारते हैं। तो ये एक जिस तरह कि हमें भी बताया गया है यही है कि आप जब तरबूज खाते हैं तो थोड़ा सा इसमें नमक, ये काली मिर्चें वगैरह डाल लिया करें, तो उससे ये तरबूज किसी किस्म का नुकसान नहीं देगा। बहरहाल हमें काली मिर्चें नमक डालकर देने की ज़रूरत नहीं है, आप तो सिर्फ ये लाहौरी नमक साथ रख दें, ये अपना बैलेंस खुद कर लेंगे, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और ये जो गर्मी का सीज़न है ये आपने डेली बेसिस पर इनको दे दिया करें। ये आप देख लें, शाम तक ये आप देखेंगे कि इस प्लेट में आपको कुछ नज़र नहीं आएगा। इसका मतलब इनकी फेवरेट डिश हो गई है। और हमारे लिए फ़ायदा ये कि जब ये ठंडी चीज़ें खाएंगे, ये एक बात ध्यान में रखिएगा, ठंडी से मुराद ये नहीं है कि आप फ्रिज में रखा हुआ है तरबूज या ये खरबूजा और फ्रिज से निकाला और लाकर आपने डाल दिया, ऐसा नहीं करना है। आपने फ्रेश काटना है, काटने के बाद खरबूजा और तरबूज और उनके बीज वो लाकर आपने अपनी कॉलोनी में रख देने हैं। उससे क्या होगा, ये खुद खाएंगे। अच्छा, एक बात और ध्यान में रखिएगा, पॉसिबल है ये शुरू में ये बर्ड ना खाएं, आपके शुरू में ये ना खाएं, क्योंकि मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था। जब मैं स्टार्ट में रख रहा था, ये इनके लिए एक नई चीज़ नज़र आती है सामने, लेकिन इससे आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपने कंटिन्यूज़ रखना है, थोड़ा थोड़ा रखिएगा। जब आप महसूस करें कि आपके बर्ड खाने लग गए तो डेली बेसिस पर आप रखा करें, सुबह से शाम तक रखे नहीं, इसको ख़राब तो होना नहीं है इसने। ये सुबह से शाम तक इंशाअल्लाह ताला इसको ख़त्म कर देंगे। इससे पहले मैंने जो तरबूज रखा था मॉर्निंग में, तो मैंने देखा ये ख़त्म कर चुके हैं। इसको आप ये देख लें, नीचे तक से भी इन्होंने खा लिया है। इसी के बाद ही मुझे ख्याल है कि क्यों ना इस सीज़न के एतबार से आपके लिए एक वीडियो शेयर कर ली जाए जो कि आपके लिए भी फ़ायदे का सबब बने। बहरहाल ये आप तमाम चीज़ें नोट कर लें। अब जो मैंने आपको कॉलोनी दिखाई थी लुटिनो की और फिशर की, तो ये ध्यान में रखिएगा, ये सिर्फ लुटिनो फिशर के लिए नहीं है, ये आप कॉकटेल को भी दे सकते हैं। और ये आपके जो बड़े पैरट्स हैं, ख़ास तौर पर ग्रीन नेक
पहाड़ी और इसी टाइप के दूसरे जो भी बर्ड्स हैं वो तो ऐसे भी जिन्होंने रखे हैं उनको पता है कि फ्रूट बड़े शौक़ से खाते हैं, तो ये आप उनको दिया करें ख़ास तौर पर। और ये इस सीज़न के एतबार से बहुत ही ज़बरदस्त है। इसके अलावा विवर्स आप ये देख लें, ये चूँकि गर्मी का सीज़न चल रहा है, लोधी बर्ड्स चैनल में मैं मुख्तलिफ वीडियोज़ डाल चुका हूँ गर्मी से बचाव के तरीके के हवाले से भी, वो भी आप वॉच कर लीजिएगा। ORS पानी किस तरह से देना है वो भी आप वॉच कर लीजिएगा। जिस दिन ORS पानी देना हो, ये बात जहन में रखिएगा, जिस दिन आपने ORS पानी देना हो उस दिन आपको ये तरबूज रखने की ज़रूरत नहीं है, ना ही खरबूजा रखने की ज़रूरत है। ये नहीं कि आपने ORS का पानी भी डाला हुआ है, साथ ही तरबूज भी डाल दिए, खरबूजे भी डाल दिए, तो मेरे भाई ऐसा ना करना, पॉसिबल है वो नुकसान दे जाए। अच्छा, नेक्स्ट आपने इस गर्मी के मौसम में एक काम और करना है, वो ये है कि ये जो ढक्कन आपको नज़र आ रहे हैं मटकी के ऊपर जो लगाए जाते हैं ढक्कन, इसको आप हटा दें। उससे क्या होगा, वेंटिलेशन इनका भरपूर तरीके से होगा। ये जितने भी बच्चे निकले हुए हैं या जिनके बच्चे नहीं भी निकले हुए हैं, गर्मी के मौसम में इनके ढक्कनों को हटा दिया जाता है और इससे भी किसी किस्म का कोई लड़ाई झगड़ा नहीं होता कॉलोनी में, और ये बच्चे बेहतरीन तरीके से अपने परवरिश करते हैं। ये तमाम ढक्कन ये देखें ऊपर से ढका हुआ था, इसको मैंने हटा दिया है। मैं तो हटा कर रखे हुए हैं लेकिन आपको दिखाने के लिए मैंने दोबारा लगा दिए थे, और इसके बाद मैं आपको हटा कर भी दिखा रहा हूँ। इस तरीके से इन बच्चों की परवरिश बेहतर अंदाज से होगी और जो गर्मी का एहसास है बिल्कुल भी नहीं होगा। अब ये कॉकटेल की ब्रीड भी मैं दिखा दूँ गर्मी के मौसम में। आप ये देख लें, मेल फीमेल हैं ये, और इनकी ब्रीड हम ले रहे हैं बॉक्स में। ये देखें, इन्होंने माशाल्लाह ये चिक निकाले हुए हैं। ये इस मौसम में भी देखें माशाल्लाह शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ये 4 चिक्स ये निकाल चुके हैं। और आप ये देख लें कि ये भी पुरसुकून हालत में। वजह क्या है कि आप ये देख लें, ऊपर ये बाकायदा से ये फ़ैन चल रहा है, और दूसरा ये आपको नज़र आ रहा होगा एग्जॉस्ट फैन। पूरे शेड में जो है ना वेंटिलेशन का हमने इंतज़ाम किया हुआ है, जिसकी वजह से हम ये ब्रीड ले सकते हैं आसानी से। और बॉक्स में बाद साथियों ने सवाल किया था कि इसमें वेंटिलेशन कैसा होना चाहिए, किस तरह से होता है। ये हर बॉक्स में एक डोर दिया होता है, इसको आप जो है ये जो लॉक है साइड में, इसकी मदद से आप इसको खोल लें। ये देखें, ये यहाँ पर आकर रुक जाएगा। इससे क्या होगा, हवा का क्रॉस इनको मिलता रहेगा और ये बच्चे भी पुरसुकून रहेंगे और इनके जो पेरेंट्स हैं ये भी पुरसुकून हालत में रहेंगे। ये अंदरूनी खाना भी मैं आपको दिखा दूँ। ये देखें, जब हवा यहाँ से दाखिल होगी और उस साइड पर हमने वेंटिलेशन के लिए डोर भी खोल दिया है, तो ये बर्ड्स पुरसुकून रहेंगे। और इस तरह से आप जिन्होंने लव बर्ड वगैरह बॉक्स में रखे हैं वो भी इस तरह से अपने बर्ड्स की ब्रीड ले सकते हैं। और कॉकटेल है तो उसकी भी इस तरीके से आप गर्मी के मौसम में ब्रीड ले सकते हैं बासानी। और जिन्होंने मटकियाँ लगाई हुई हैं वो ऊपर से ढक्कनों को उतार दें, जिससे कि वेंटिलेशन का बाकायदा गुजर हो जाएगा उसमें, और उससे बर्ड आपके पुरसुकून रहेंगे। की प्रोसेस जो है मैंने पहले आपको बॉक्स में दिखाई, इसके बाद मैं आपको दिखा दूँ मटकी में भी माशाल्लाह किस तरह से इनकी प्रोसेस चल रही है। यही गर्मी का मौसम चल रहा है, इसमें माशाल्लाह इन्होंने ब्रीड की हुई है और ये अपने बच्चों की भराई भी अच्छी तरीके से करा रहे हैं, यानी कि मौसम का इन पर कोई इफ़ेक्ट नहीं हो रहा है। तरीक़ेकार इसमें वही है जो मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि आपने ऊपर से इसके जो ढक्कन दिए हुए हैं मटकियों के ऊपर वो आप हटा देंगे, इससे हवा का वेंटिलेशन इनको भरपूर मिलेगा। और इंशाअल्लाह ताला जब इस तरीके से आप अमल करेंगे तो आपके बर्ड्स बीमार भी नहीं होंगे और इस सीज़न में भी आपको ब्रीड कर देंगे। और जो चाहते हैं कि आपके बर्ड रेस्ट करें और वो इतना कर सकते हैं, तमाम मटके निकाल दें, बाहर रख दें, और इतनी फुर्सत है तो भाई इनको रेस्ट दे दें 2 महीने, वो भी बेहतर है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता इससे। लेकिन हमारे चूँकि फार्म हाउस काफ़ी बड़े पैमाने पर है और ये तमाम मटकियों को जमा करना, इनको रखना और एक साइड पे सबको उठा कर रखना भाई हमारे लिए पॉसिबल नहीं है। तो ये मटकियाँ हमारे पास तो खैर ये सारा साल ही लगी रहती हैं और इसी में से सफाइयाँ होती रहती हैं और इसी में ये ब्रीड करते रहते हैं। और केवल एक बात मैं आपको ख़ास बता दूँ, आपकी इत्तला के लिए अर्ज़ है, इस बात को ज़रा गौर से सुनिएगा कि कोई भी परिंदा पूरा साल आपको ब्रीड कर नहीं देता। चाहे आप मटकियाँ लगा लें, बॉक्स लगा लें, चाहे हटा दें,
कुछ भी खिला दें, उसका जो वक्फा है कुदरती तौर पर वो आना ही आना है। और खुदा का शुक्र है कि इनकी फीड के ऊपर हम ख़ास तवज्जो देते हैं। इसमें किसी किस्म की हम कंजूसी नहीं करते, जो इनको देनी चाहिए फीड वो हम देते रहते हैं। यही वजह है कि आप इनकी हेल्थ देख लें, माशाल्लाह हर बर्ड आपको अच्छा हेल्थी और साइज़ के एतबार से बेहतरीन आपको नज़र आएगा। ये लुटीनो अगर आप देख लें, इसको भी देख लें अच्छी तरीके से। ये लव बर्ड आपके सामने ये मौजूद है, ये भी बेहतरीन तरीके से और अच्छे साइज़ में मौजूद है। अच्छा व्यूअर्स, एक बात का ख्याल रखा करें कि जब इस टाइप की प्रोग्रेस आपको दिखाई जाए, ये सिर्फ आपको दिखाई जाती है इसलिए ताकि आप महसूस करें कि ये जो चीज़ें हम खिला रहे हैं इससे कोई नुकसान नहीं है बल्कि फ़ायदा ही होगा। तो जब इस तरह की ब्रीड देखा करें और बर्ड्स को देखा करें, चाहे वो किसी की भी वीडियो हो, आप माशाल्लाह ज़रूर कहा करें। माशाल्लाह कहने से आपको सवाब मिलेगा और बर्ड्स को किसी किस्म की नज़र नहीं लगेगी और ये इंशाअल्लाह ताला और ये बेहतर तरीके से अपने बच्चों की परवरिश करेंगे। बस उम्मीद है आज की वीडियो आपको यकीनन पसंद आई होगी। सीज़न के एतबार से जब वीडियो पसंद आए तो इसको शेयर भी कीजिएगा, लाइक भी कीजिएगा और नए आने वाले दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं किसी अच्छी मालूमात के साथ। उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अपना और अपने बर्ड का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। व्यूअर, जो स्क्रीन के ऊपर आपके सामने वीडियो के टाइटल नज़र आ रहे हैं, इन पर आप क्लिक कीजिएगा, तमाम वीडियोस आपके सामने आ जाएंगी और इस मौसम के एतबार से बहुत बेहतरीन वीडियोस बनी हुई हैं ये, लिहाजा इनको वॉच करें, आपको इससे बहुत फ़ायदा होगा।